हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप लोग देख रहे हैं फिट बाइट। तो गाइस, आज होगी एक रेसिपी वीडियो जिसमें आप लोग से शेयर करने वाला हूं मैं 3 इजी और टेस्टी चिकन मैरिनेशन के तरीके। तो आप लोग वीडियो जरूर देखते रहना पूरी। और गाइस, आप लोग अगर मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना भूलना नहीं, क्योंकि मैं ऐसी वीडियोस पोस्ट करते रहता हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आई होप गाइज आप लोग को रेसिपी पसंद आई होगी आज की। आप लोग कोई भी मेरी रेसिपी ट्राई करोगे तो मुझे इंस्टाग्राम पे टैग करना भूलना नहीं, ताकि मुझे भी थोड़ा हेल्प हो जाए। और गाइज, आज की रेसिपी आप लोगों को अगर पसंद आई हो
तो प्लीज़ लाइक बटन हिट करना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। और हाँ गाइस, ये रेसिपी सबके साथ शेयर करना, आप लोग जिसके साथ भी शेयर कर सकते हो ज़रूर करना और बेल आइकन प्रेस करना ताकि जब भी मैं वीडियो पोस्ट करूँ आप लोगों को नोटिफिकेशन ज़रूर आए। आप लोगों को कोई भी वीडियो चाहिए हो तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे बता सकते हो DM करके, या तो फिर कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हो। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।